हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल शुभम पांडेरन में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि 10 टायर मार्केट के लिए अंडरलोड व ओवरलोड में कौन सी गाड़ियां बेस्ट हैं, क्योंकि इस गाड़ियों में आपको इस टाइम कंपनी से छूट व इनके टैक्स व इंश्योरेंस में कम खर्चे के कारण ये गाड़ियां आपके लिए बेहतर साबित होंगी। क्योंकि इनमें 6 सिलेंडर इंजन लगा होने के कारण ये गाड़ियां आपको ओवरलोड व अंडरलोड में बेहतर माइलेज दे सकती हैं। आपको ये घाट सेक्शन व आप इन गाड़ियों को भूसे में या इन गाड़ियों को बाहर भी इस टाइम चला सकते हैं, क्योंकि ये गाड़ियां आपके लिए एक नया बिजनेस करने के लिए बेहतर साबित होंगी। आपकी इस टाइम गाड़ियों में कम खपत के कारण, कम पूंजी के कारण ये गाड़ियां आपसे आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं तथा इन गाड़ियों से आप कच्चे माल भी ढो सकते हैं। धन्यवाद।